नमस्कार, मैं हूं अर्चित और आप देख रहे हैं आज का हिंदुस्तान न्यूज। तो चलिए रुक करते हैं इस खास खबर की ओर। देहरादून और आसपास के क्षेत्रों में सोमवार रात हुई मूसलाधार बारिश ने भारी तबाही मचा दी है। सहस्त्रधारा और मालदेवता इलाके में नदी के उफान से पुल और सड़कें बह गईं। कई घरों और दुकानों में मलबा भर गया। मसूरी देहरादून मार्ग पर जगह जगह भूस्खलन से यातायात बाधित है। वहीं देहरादून पावंटा राजमार्ग पर प्रेमनगर नंदा की चौकी के पास पुल बह जाने से आवाजाही पूरी तरह ठप हो गई। आसन नदी में ट्रैक्टर ट्राली बहने से 13 लोग लापता हो गए। अब तक 10 शव बरामद हुए हैं और 8 लोग अब भी लापता बताए जा रहे हैं। इसके अलावा कालसी चक्राता मार्ग पर पत्थर गिरने से एक युवक की मौत हो गई। मसूरी के झड़ीपानी क्षेत्र में भी भूस्खलन से एक व्यक्ति की मौत हो गई। टपकेश्वर महादेव मंदिर में पानी भरने से रेलिंग और पानी की टंकी बह गई। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने आपदा प्रभावित इलाकों का दौरा किया और राहत बचाव कार्य तेज करने के निर्देश दिए।